देख सकते हैं ये ट्रैक्टर का एक्सल है, ठीक है। और ये एक्सल है, इसमें भी वेल्डिंग से जो रहा है, इसमें भी वेल्डिंग करके इसको हाइड कर रहा हूँ, ठीक है। ये आप देख सकते हैं वेल्डिंग करके इसको हाइड कर रहा हूँ। हाइड करके वेल्डिंग साइज होगा, इसको वेल्डिंग करके उसके बाद जो है मशीन में इसको बांध के मशीनिंग करने वाला हूँ, ठीक है। तब तक आप जो है ऐसे वीडियो में बने रहें।